सो हेलो एवरीवन, व्हाट इज अप, क्या हाल चाल। वेलकम टू डेविल्स लाइफ। तो भाई इस वाले व्लॉग में आपको मिलने वाला साउंड कंपैरिजन स्पीड 400 का और हार्ले डेविडसन X440 का। तो चलिए सबसे पहले आपको सुनाता हूँ स्पीड 400 का साउंड। तो भाई ये है स्पीड 400 का साउंड। और अब बारी है आपको हार्ले डेविडसन X440 का साउंड सुनाने की। हार्ले डेविडसन की साउंड सुनाता हूँ, साउंड कैसी है। ये जरा चेक करो एग्जॉस्ट नोट इसका। तो अब एक काम करते हैं, आपको सुनाते हैं दोनों बाइकों का साउंड, वो भी साइड बाय साइड। तो आप लोग खुद जज कर लो कि साउंड नोट में कौन सी बाइक ऊपर है और कौन सी बाइक नीचे है। बट इसमें मैं ऐसा कुछ नहीं बोलूंगा भाई ट्रायम्फ की बाइक ज्यादा अच्छी है, हार्ले की बाइक ज्यादा अच्छी है। दोनों बाइकों की कैटेगरी बिल्कुल अलग अलग है, तो आप लोग खुद ही चूज कर सकते हैं कैसा आपका राइडिंग स्टाइल है। और ये सुनो साउंड Z900, क्या बात। भाई इससे पहले मैंने टेस्ट राइड का व्लॉग बनाया था और टेस्ट राइड देने के बाद मैं हो चुका हूँ थोड़ा बहुत कंफ्यूज, हार्ले डेविडसन X440 ले या फिर ट्रायम्फ पे हम लोग स्विच कर जाए। तो आप लोग क्या कहते हो इसके बारे में, अपनी अपनी राय अपने अपने कमेंट्स मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आप लोगों को अच्छा लगा स्पीड 400 देखकर या फिर हार्ले डेविडसन X440 देखकर। तो भाई आप लोगों ने देख लिया एग्जॉस्ट नोट दोनों बाइकों का, और मैंने टेस्ट राइड भी लेकर देखी। आपने टेस्ट राइड वाला व्लॉग नहीं देखा होगा तो वो ऊपर कहीं आ रहा होगा, या फिर आप मेरे चैनल में ही जाके टेस्ट राइड का भी व्लॉग देख सकते हैं। साथ ही साथ मैंने व्लॉग बनाया है वॉक अराउंड का। अगर आपको इस वीडियो में मज़ा आया है तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो को कर दो लाइक और शेयर करो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ। बिकॉज आप लोग शेयर करोगे उतना चैनल ग्रो होगा और आपको उतने ही बढ़िया बढ़िया व्लॉग्स देखने के लिए मिलेंगे। साथ ही साथ में मैंने हार्ले डेविडसन X440 का भी वीडियो बनाया है, वो भी आप जाके चेकआउट कर सकते हो। मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, उसमें बहुत आपको अच्छे अच्छे अपडेट्स देखने के लिए मिलेंगे। तो चलिए मिलते हैं ऐसे किसी नए व्लॉग में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर, साइनिंग ऑफ, डेविल्स लाइफ।